आज हम लोग माइक्रोवेव के बारे में बात करते हैं। यहाँ पे ये गॉडरेज का GMX20 CA3 माइक्रोवेव है। कुछ बेसिक फंक्शन माइक्रोवेव में होते हैं। माइक्रोवेव से बेसिकली हम लोग 3 काम ले सकते हैं। गला सकते हैं, पका सकते हैं माइक्रोवेव की मदद से, ब्राउनिंग कर सकते हैं, भून सकते हैं ग्रिल की मदद से, और बेकरी का सारा काम कर सकते हैं कन्वेक्शन की मदद से। माइक्रोवेव की अगर हम बात करें तो माइक्रोवेव में हम पावर कंट्रोल कर सकते हैं। 50% पावर का मतलब है कि अगर हम 1 मिनट का टाइम दे रहे हैं और इसको स्टार्ट कर रहे हैं तो ये माइक्रोवेव 50% पावर का यूज़ करेगा। किस तरह से? 1 मिनट में 50% चलेगा और 50% रुकेगा। चलेगा ये, फिर रुक जाएगा, चलेगा ये, फिर रुक जाएगा, चलेगा, रुक जाएगा। और अगर हम टोटलिटी में देखेंगे तो 50% ये रन किया होगा और 50% रुका होगा। तो जब भी हम कुकिंग बुक से पका रहे होते हैं उसमें लिखा होता है कि 80% पावर पे 5 मिनट के लिए चलाइए, तो हम सिंपली यहाँ से पावर सेलेक्ट करेंगे, यहाँ से टाइम सेलेक्ट करेंगे और स्टार्ट कर देंगे। एक बार हम ये कैंसिल और स्टॉप बटन को प्रेस करते हैं तो स्टॉप हो जाता है, और 2 बार प्रेस करते हैं तो जो भी प्रोग्राम चल रहा है वो कैंसिल हो जाता है। तो ये पावर बेसिकली माइक्रोवेव की पावर है। इसके अलावा ग्रिल और कॉम्बिनेशन, जहाँ पे भी ऑब्लिक करके 2 ऑप्शंस दिए होंगे, मींस एक बार दबाएंगे तो ग्रिल आएगा, दूसरी दफ़ा दबाएंगे तो कॉम्बिनेशन शुरू हो जाएगा। ग्रिल की अगर बात करें तो ग्रिल में हमको ये स्टैंड यूज़ करना चाहिए। स्टेनलेस स्टील का स्टैंड है, इसके ऊपर हम कोई भी चीज़ रखेंगे, टाइम दे देंगे, स्टार्ट कर देंगे तो ये ऊपर से उसकी ब्राउनिंग कर देगा। ग्रिल में हमको उलट के भी रखना होता है, एक तरफ से ब्राउन हो जाए तो चीज़ को हम पलट सकते हैं। अब यहाँ पे टेम्परेचर ही कंट्रोल नहीं हो सकता, टाइम कंट्रोल हो सकता है। टेम्परेचर कंट्रोल नहीं हो सकता, टाइम कंट्रोल हो सकता है। तो हम ग्रिल में केवल टाइम का कंट्रोल दे सकते हैं, भूनने के लिए है। एक दफ़ा दबाया तो स्टॉप हो गया, 2 बार दबाएंगे तो कैंसिल हो जाएगा। ग्रिल के साथ साथ हम कॉम्बिनेशन 1 और कॉम्बिनेशन 2 दे सकते हैं। ये कॉम्बिनेशन बेसिकली जो हम टाइम दे देंगे उसके हिसाब से ये फंक्शन करेंगे। कॉम्बिनेशन 1 माइक्रोवेव और ग्रिल का कॉम्बिनेशन है। एवरेज इसमें 30-70 का कॉम्बिनेशन होता है। मतलब अगर हमने 10 मिनट का टाइम दिया है तो 3 मिनट माइक्रोवेव चलेगा और 7 मिनट जो है वो ग्रिल फंक्शन करेगी। कोई भी चीज़ जिसको गलाना कम है और भूनना ज़्यादा है, हम कॉम्बिनेशन 1 का इस्तेमाल कर सकते हैं, और बराबर बराबर गलाना और भूनना है तो कॉम्बिनेशन 2 का इस्तेमाल कर सकते हैं। कॉम्बिनेशन 1 में 30 और 70 का एवरेज आता है माइक्रोवेव और ग्रिल की रनिंग में। कॉम्बिनेशन 2 में 55 माइक्रोवेव चलेगा और 45 ग्रिल चलेगी। तो ग्रिल और कॉम्बिनेशन 1 कॉम्बिनेशन 2 इस स्विच की मदद से हम लोग इस्तेमाल कर सकते हैं। इसी तरह से कन्वेक्शन है। कन्वेक्शन का मतलब क्या है? बेकिंग वाला काम होगा, और इसमें हम समय के साथ साथ टेम्परेचर भी कंट्रोल कर सकते हैं। तो हम इसको एक बार प्रेस करेंगे, 200 डिग्री आ गया, इसको प्रेस करते जाएंगे, ये टेम्परेचर रिड्यूस होता जाएगा, 110 डिग्री से 200 के बीच में काम करेगा। टाइम देंगे, स्टार्ट कर देंगे, तो जो भी चीज़ हमने रखी है वो चारों तरफ से इसमें ब्लोअर चलेगा और हीटर चलेगा। कोई भी चीज़ चारों तरफ से इसमें बेक होगी। इसी तरह से एक यहाँ पे और ऑप्शन रहता है जिसमें माइक्रोवेव और कन्वेक्शन का कॉम्बिनेशन आता है। इसमें हम कन्वेक्शन का टेम्परेचर सेट कर सकते हैं, टाइम दे देंगे, स्टार्ट कर देंगे तो माइक्रोवेव और कन्वेक्शन, माइक्रोवेव चलेगा तो कॉम्बिनेशन रुकेगा, अपना कन्वेक्शन रुकेगा, कन्वेक्शन चलेगा तो माइक्रोवेव रुकेगा, बट दोनों कंबाइन होकर चलेंगे। तो एक बार फिर हम रिवाइज करते हैं। ये पावर लेवल माइक्रोवेव का, ग्रिल सेट कर सकते हैं, कॉम्बिनेशन 1 कॉम्बिनेशन 2 सेट कर सकते हैं, कन्वेक्शन टेम्परेचर के साथ टाइम दे के सेट कर सकते हैं। यहाँ पे माइक्रोवेव और कन्वेक्शन का हम कॉम्बिनेशन सेट कर सकते हैं। अब इस नॉब के बारे में बात करते हैं। इस नॉब को जब हम रिवर्स में घुमाते हैं तो यहाँ पे A1, A2, A3, A4, A5, A6, A7, A8 ये मेन्यूज़ हैं जिसकी लिस्ट यहाँ पे, कंप्लीट लिस्ट यहाँ पे दी हुई है। हमें कोई भी चीज़ पकाना है तो हम यहाँ लिस्ट में देखेंगे और देखेंगे कि वो किस मेन्यू में आ रही है।
सिंपली हम मेन्यू सेलेक्ट करेंगे और वेट दे देंगे। यहाँ से जो हम वेट दे देंगे, जो हमने देखा उतना वेट हमने रखा है, स्टार्ट कर देंगे। तो अब क्या इसमें रन होना है, कॉम्बिनेशन चलना है कि माइक्रोवेव चलना है कि ग्रिल यूज़ होना है कि कन्वेक्शन यूज़ होना है, ये सब कुछ जो है वो ये माइक्रोवेव खुद ही डिसाइड करेगा। ये सारा सब कुछ माइक्रोवेव खुद से डिसाइड करेगा। एक बार फिर से देखते हैं, हमने इसको रिवर्स घुमाया, A1 से लेके A8 तक ऑप्शन आ रहे हैं। यहाँ पे उन ऑप्शंस की लिस्ट लगी हुई है। ये ऑप्शन हम सेलेक्ट करके सिंपली वेट देंगे और ये वेट भी फिक्स है, सर्टेन ऑप्शंस के लिए फिक्स है। अब देखिए 100 से ज़्यादा मूव नहीं कर रहा है। कॉम्बिनेशन 5 में चले गए तो यहाँ 100, 200, 300 ग्राम से, तो इसके अंदर फिक्स दिया हुआ है। डिफ़ॉल्ट से ज़्यादा ये आप हम एडजस्ट नहीं कर सकते हैं। सिंपली हम वेट देकर इसको स्टार्ट कर देंगे। कितनी देर चलना है, क्या चलना है, ये सारा डिसीजन जो है वो माइक्रोवेव खुद लेगा। तो अगर हम मेन्यू की बात करें तो मेन्यू में खाली मेन्यू सेलेक्ट करना है और वेट सेलेक्ट करना है, स्टार्ट कर देना है। तीसरा कोई काम हमको नहीं करना है। अच्छा, मेन्यू में भी हम देखेंगे कि जैसे ये A1 मेन्यू आ गया, अब हम वेट सेलेक्ट कर रहे हैं तो 1 2 3 आ रहा है। ये क्या है, 1 2 3 बेसिकली कप है, क्योंकि A1 में सारे लिक्विड्स हैं। यहाँ हम A1 में देखेंगे तो सारे लिक्विड्स का सिलेक्शंस है, लिक्विड ही सेलेक्ट कर सकते हैं A1 में हम। तो यहाँ आकर देखते हैं तो 1 2 3 लिख के आ रहा है, मतलब 1 कप 2 कप 3 कप। इसी तरह से हम कॉम्बिनेशन प्रेस करते हैं और A9 पे जाते हैं। A9 जो है वो डीफ्रॉस्टिंग है। डीफ्रॉस्टिंग के लिए ये जेट डीफ्रॉस्टिंग है और जेट डीफ्रॉस्टिंग में हम सिंपली टाइम दे सकते हैं। ½ kg का अगर कोई चीज़ हम डिफ्रॉस्ट कर रहे हैं तो उसके लिए हम 5 मिनट का टाइम दे देंगे। स्टार्ट कर देंगे तो ये डीफ्रॉस्ट कर देगा। डिफ्रॉस्टिंग क्या है, हम कोई चीज़ पकाना चाह रहे हैं और हमने फ्रीज़र से निकाला, फ्रीज्ड है वो -22 डिग्री पे -20 डिग्री पे, यहाँ रखेंगे। अब ये ½ kg है तो 5 मिनट में उसको डीफ्रॉस्ट कर देगा, मीन्स उस टेम्परेचर पे ले आएगा जहाँ पे हम उस चीज़ को पका सकते हैं। तो अगर हम सिंप्लिसिटी के साथ देखें तो ये माइक्रोवेव हमको क्या क्या करके दे रहा है, माइक्रोवेव के ऑप्शंस दे रहा है, ग्रिल के ऑप्शंस दे रहा है और कन्वेक्शन के ऑप्शंस दे रहा है। माइक्रोवेव अगर हम उसकी पावर कंट्रोल करना चाहते हैं तो हम पावर कंट्रोल कर सकते हैं, अदरवाइज हम डायरेक्ट फ्रिज से सामान निकाल के भी इसमें गर्म कर सकते हैं। सिंपली इसको प्रेस करेंगे, 10 सेकंड या 5 सेकंड भी वेट करेंगे तो ये दोबारा से स्टार्ट हो जाएगा। डायरेक्ट माइक्रोवेव चल रहा है, 100% माइक्रोवेव चल रहा है। फिर एक बार देखेंगे, अगर हम फ्रिज से खाना निकाल के गर्म करना चाह रहे हैं तो सिंपली हम इसको प्रेस करेंगे, थोड़ी देर वेट करेंगे, ऑटोमेटिकली ये स्टार्ट हो जाएगा और 100% माइक्रोवेव पे स्टार्ट होगा। लेकिन अगर हम माइक्रोवेव की पावर चेंज करना चाहते हैं तो हम यहाँ से पावर चेंज करके टाइम दे के स्टार्ट करेंगे, तो अब हमारी दी हुई पावर के हिसाब से ये रन करेगा। तो एक बार रिवाइज करेंगे दोस्तों, यहाँ से हम माइक्रोवेव की पावर कंट्रोल कर सकते हैं, ग्रिल का कंट्रोल यहाँ से कर सकते हैं, ग्रिल में केवल टाइम दे सकते हैं, कॉम्बिनेशन 1 कॉम्बिनेशन 2 चला सकते हैं। कन्वेक्शन का हम ऑप्शन यहाँ से सेट कर सकते हैं, कन्वेक्शन में केवल हम टेम्परेचर और टाइम दे सकते हैं, टेम्परेचर भी कंट्रोल कर सकते हैं और टाइम भी कंट्रोल कर सकते हैं। यहाँ पे माइक्रोवेव और कन्वेक्शन का हम कॉम्बिनेशन चला सकते हैं। ये हमारा क्लॉक और वेट है। यहाँ पे हम एक दफ़ा दबाएंगे तो कैंसिल हो जाएगा, 2 दफ़ा दबाएंगे तो ये, एक दफ़ा दबाएंगे तो स्टॉप हो जाएगा और 2 दफ़ा दबाएंगे तो कैंसिल हो जाएगा। इससे हम डायरेक्ट क्विक स्टार्ट दे सकते हैं, माइक्रोवेव चलेगा 100% पर। इसको हम रिवर्स घुमा के A1 से A8 तक मेन्यू दे सकते हैं, वो मेन्यू यहाँ पे लिस्ट में डिटेल्स दी हुई हैं। इसी तरह से अगर हम A9 पे कर देते हैं तो A9 पे ये डीफ्रॉस्टिंग करता है। डीफ्रॉस्टिंग के लिए हमको टाइम देना होता है, ½ किलो के लिए हम लोग 5 मिनट और 1 किलो के लिए 10 मिनट का टाइम दे के स्टार्ट कर देंगे तो ये मशीन, ये माइक्रोवेव जो भी सामान इसमें रखा है उसको डीफ्रॉस्ट कर देगा। तो दोस्तों आसानी से हम लोग माइक्रोवेव का इस्तेमाल कर सकते हैं। थैंक यू वेरी मच।